क्या आप जानते हैं भारत में ट्रेन के इंजन कहाँ बनाए जाते हैं? भारत की 3 ऐसी कंपनियां जो ट्रेन के इंजन बनाती हैं। तो चलिए जानते हैं। इसमें पहले नंबर पर आती है भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड। ये भारत की सबसे बड़ी ट्रेन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। इस कंपनी ने भारत को हजारों इलेक्ट्रिक और डीजल लोकोमोटिव दिए हैं। दूसरे नंबर पर आते हैं चित्तरंजन लोकोमोटिव वर्क। ये कंपनी भारत में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव बनाती है। इस कंपनी ने वेब 759 और 4 जैसे शक्तिशाली लोकोमोटिव बनाए हैं। तीसरे नंबर पर आता है डीजल रेल इंजन कारखाना। ये कारखाना उत्तर प्रदेश के वाराणसी में है, जो डीजल इलेक्ट्रिक इंजन और स्पेयर पार्ट्स बनाता है।